उत्तर भारत में फरी स्नो अटैक। हिमवर्षाए फरी मचाव्यो कहर। चारे बाजू मात्र बरफ ज बरफ। उत्तराखंड में सफेद आफत। हिमाचल प्रदेश में हिमवर्षा थी हाहाकार। जम्मू काश्मीर बर्फ वर्षा थी बेहाल। मैदानी विस्तारों में ठंडी नो यूटर्न। शो हिमवर्षा नो छिल्लो राउंड। ઠંડીએ આ વર્ષે પોતાનો અસલી મિજાજ બતાવ્યો છે। નવેમ્બર મહિનાથી ઉત્તર ભારતના પર્વતીય વિસ્તારોમાં હિમવર્ષાનું આગમન થઈ ગયું હતું। નવેમ્બરથી શરૂ થયેલી હિમવર્ષાએ ડિસેમ્બરમાં પોતાનું રૌદ્ર સ્વરૂપ બતાવ્યું। જાન્યુઆરી મહિનો પૂરો થયો અને ફેબ્રુઆરી શરૂ થયો। વસંતનું આગમન થવા જઈ રહ્યું છે, છતાં હિમવર્ષા છે કે છેડો મૂકવા તૈયાર નથી। ઉત્તરાયણ પછી ઠંડીનો ચમકારો ઓછો થઈ જાય છે, પણ આ વર્ષે ઉત્તરાયણ બાદ પણ ઠંડી છે કે ટાટા બાય બાય કહેવાનું નામ નથી લઈ રહી। પર્વતો પર થતી હિમવર્ષાની અસર મેદાની વિસ્તારોમાં પણ જોવા મળી રહી છે। મેદાની વિસ્તારોમાં ઠંડીનો નવો રાઉન્ડ શરૂ થયો છે। આ છે ઠંડીના વિવિધ રૂપ। ક્યાંક હિમવર્ષા, ક્યાંક થીજી ગયું પાણી, ક્યાંક ધુમ્મસનું સામ્રાજ્ય। ફેબ્રુઆરીમાં ઠંડીએ બતાવ્યો છે પોતાનો આકરો મિજાજ। ત્યારે આજે અમે તમને આ ઠંડીના પ્રહારની વાત કરીશું, કરાવીશું તેના આકરા અને રંગીન મિજાજના દર્શન। અમારી વિશેષ રજૂઆત શીત કહેર। લહેર અને કહેર અંતર માત્ર એક શબ્દનું છે, પણ સ્થિતિ શું છે તે આજે અમે તમને સ્પેશિયલ રિપોર્ટમાં બતાવીશું। ઠંડીનો પ્રચંડ હુમલો તમારા પર થઈ ચૂક્યો હોય, ભારે હિમવર્ષા થઈ હોય, અસર મેદાની વિસ્તારોમાં ચોખ્ખી દેખાઈ રહી હોય, તો શું થાય? જાન્યુઆરી મહિનો પૂરો થતા લાગ્યું કે હવે ઠંડી અલવિદા કહેશે, પણ ઉત્તર ભારતમાં ફરી થયો છે સ્નો અટેક। મેદાની વિસ્તારોમાં ફરી ઠંડીએ માથું ઉંચક્યું છે, બેકાબુ બરફે લોકોના હાલ બેહાલ કરી નાખ્યા છે। અબ કી બાર ઠંડીનો પ્રચંડ પ્રહાર। હિમાચલ પ્રદેશમાં બરફ પર નથી લાગી બ્રેક। હિમાચલ પ્રદેશમાં ભારે હિમવર્ષા થઈ રહી છે। હિમાચલ પ્રદેશમાં હિમયુગ। તાજા હિમવર્ષાએ હિમાચલ પ્રદેશમાં લોકોનું જીવન અસ્તવ્યસ્ત કરી નાખ્યું છે। હિમાચલ પ્રદેશમાં હિમયુગની આ તસવીરો ચાડી ખાઈ રહી છે। આ તસવીરો શિમલાની છે। આકાશમાંથી સફેદ આફત વર્ષી રહી છે। હિમવર્ષાને કારણે લોકોની મુશ્કેલી વધી રહી છે। પર્વતો અને વૃક્ષો પરની આ તસવીરો જોઈને લાગે કે કોઈએ અહીં રૂ પાથરી દીધું હોય। રિજ મેદાન અને મોલ રોડ પર મોટી સંખ્યામાં લોકો હિમવર્ષાની મજા માણી રહ્યા છે। શિમલામાં ભારે હિમવર્ષાને લઈ યલો એલર્ટ જાહેર કરવામાં આવ્યું છે। આગામી બે દિવસ પણ
અહીં ભારે હિમવર્ષાની હવામાન વિભાગની આગાહી છે। ભારે હિમવર્ષામાં ઘરો અને હોટલની બહાર નીકળવું જીવ જોખમમાં નાખવા જેવું છે। છતાં પણ મોટી સંખ્યામાં પ્રવાસીઓ હિમવર્ષાનો નજારો માણવા બહાર નીકળી પડે છે। हिमाचल प्रदेश में मौसम का मिजाज एक बार फिर से बिगड़ गया है। प्रदेश के कई स्थानों पर जो है जमकर बर्फबारी हो रही है। इस वक्त हम राजधानी शिमला के रिज मैदान पर हैं। ये तस्वीरें आपको दिखाना चाहेंगे कि यहाँ पर देखिए किस तरह का नजारा है। बर्फ के बीच देखिए सैलानी किस तरह से यहाँ पर पहुंचे हैं और इस मौसम का जो है लुत्फ उठा रहे हैं। जरा आप चारों तरफ नजर दौड़ाएं तो आपको चारों तरफ जो है बर्फ ही बर्फ नजर आएगी। इन भवनों को देखिए, इस चर्च को देखिए और इसके ठीक पीछे जो आपको देवदार के पेड़ नजर आएंगे, किस तरह से जो है इन पर मानो चांदी बरसी है और पूरे शिमला ने जो है बर्फ की सफेद चादर ओढ़ ली है। यहाँ पर जो है काफी संख्या में सैलानी भी यहाँ पर पहुंचे हैं, दूर दूर से यहाँ पर पहुंचे हैं। जरा उनसे बात करते हैं, क्या कहना चाहेंगे? नाम क्या है आपका? रोहित जी। कहाँ से आए हो? हरियाणा, पानीपत। तो कैसा लग रहा है अभी बर्फबारी में? अच्छा, ये देखने आए थे यहाँ पे। हाँ। अच्छा, वो उधर आगे जाने का प्लान था बट रोड क्लोज है अभी। हाँ, काफी सारे रोड जो है घूमने के लिए आए थे। अभी और रुकने का प्लान है? हाँ, रुकेंगे 4-5 दिन अभी। जी जी। आपका क्या नाम है? आशुतोष। कैसा लग रहा है अभी? सर बहुत अच्छा लग रहा है सर। हम मेनली हमारा शिमला आने का जो पर्पस था वो यही था कि हमें यहाँ बर्फबारी देखने को मिल जाए, जो कि भी हमारा सॉल्व हो चुका है। हिमवर्षा बाद आखो प्रदेश शीत लहर नी झपेट में छे। भारे हिमवर्षा ने कारण ऊपरना शिमला नो संपर्क जिला मुख्यालय साथे कपाई गयो छे। राजधानी थी ऊपर शिमला तरफ जनारो नेशनल हाईवे 5 सहित बधा संपर्क मार्ग बंद थई गया छे। वहीवटी तंत्र अहीं मशीनोथी रस्ताओ परनो बरफ हटाववामां जोतराई छे। अगर मैं शिमला शहर से स्टार्ट करूं तो शिमला शहर में जो अधिकतर रोड्स को जो है वो खोल दिया है। हमारी कार्ट रोड और हमारी जो अदर रोड्स हैं, मेजर रोड्स हैं, वो सारी खोल दी गई हैं, सारी बहाल हो गई, उन पर ट्रैफिक भी। इसके अलावा हमारे जो दो नेशनल हाईवेज हैं, जो एक तो हमारा कैथली घाट टू शिमला नेशनल हाईवे है, वो बहाल है पूरी तरह से, उस पर ट्रैफिक चल रहा है। हमारा जो शिमला मटौर हाईवे जो मंडी बिलासपुर को कनेक्ट करता है वो भी बहाल है, उस पर भी ट्रैफिक चल रहा है। इसके अलावा अपर शिमला के लिए जो और जो किन्नौर के लिए जो रोड जाती हैं तो उसमें बहाली का काम चला हुआ है। इसके अलावा बाकी जो लिंक रोड्स हैं जो सब डिवीजन के अंदर हैं, उन सभी जगहों पर भी जो है रोड क्लियरेंस का काम चला हुआ है। આ તસવીરો સ્વર્ગથી ઓછી નથી। હિમવર્ષાની આ સુંદર તસવીરો છે હિમાચલ પ્રદેશના મનાલીની, જ્યાં અટકી અટકીને થઈ રહેલી હિમવર્ષાથી સમગ્ર પ્રદેશ શીતલહેરની ઝપેટમાં છે। ઠંડી પણ એવી કે તાપણા સિવાય કોઈ બીજો વિકલ્પ નથી। મનાલી અને તેની આસપાસના વિસ્તારોમાં મોસમે ફરી પોતાનો મિજાજ બદલ્યો છે। પર્વતો પૂરી રીતે બરફથી ઢંકાઈ ગયા છે। હિમવર્ષાએ પ્રવાસીઓની મજા બમણી કરી દીધી છે। मनाली आवेला प्रवासियों आ हिमवर्षा ने मन भरीने मानी रहा छे। जब हम आए थे तो बारिश थी, उम्मीद नहीं थी कि स्नोफॉल होगा, लेकिन रात को 3 बजे होटल के रिसेप्शन से कॉल आती है कि मैम बर्फ हो रही है। बस हम भाग लिए जब भी और फुल एंजॉय हो रहा है, फुल, एंड शी इज माय डॉटर कम, ये भी फुल एंजॉय कर रही है। नहीं, मेरा सेकंड टाइम है। मैं शिमला गई थी जिस दिन लास्ट ईयर, उस दिन भी ऐसी ही स्नोफॉल हुई थी। पैसा वसूल। मनाली अत्यारे स्वर्ग थी ओछू नथी। ऊंचा पर्वतों पर बर्फनी मोटी सफेद चादर अने चांदी जेवा चमकता बरफे सुंदरता ने 4 चांद लगावी दीधा छे। મનાલીની આ તસવીરો કોઈનું પણ મન મોહી લે। જાણે લાગે કે પ્રકૃતિએ અહીં શૃંગાર કર્યો છે। અહીં પ્રવાસીઓની ભારે ભીડ જોવા મળી રહી છે।
પ્રવાસીઓ સ્નોમાં વિવિધ એડવેન્ચર પ્રવૃત્તિઓ કરી રહ્યા છે. પ્રવાસીઓ પેરાગ્લાઇડિંગની મજા લઈ રહ્યા છે. सबको करना चाहिए, वन टाइम एक्सपीरियंस है ये. मुझे तो बहुत मजा आया और व्यू इतना प्यारा है, आई लव दैट. मुझे तो बहुत डर लगा, लेकिन जो हमारे भैया थे उन्होंने बहुत हेल्प करा मुझे और बहुत अच्छा लगा मुझे ये देख के. लेकिन एक्सपीरियंस है, मैं पहले मनाली आई थी पर उस टाइम इतनी बर्फ नहीं थी, लेकिन अब की बार बहुत बर्फ है, बहुत अच्छा है, मजे आ रहे बहुत. मनाली में मौसम ना बदलायेला आ मिजाज ने लई પ્રવાસન સાથે જોડાયેલા પ્રવાસીઓના ચહેરા પણ ખીલી ઉઠ્યા છે. મોસમના બદલાયેલા મિજાજને લઈ વહીવટીતંત્ર પણ એલર્ટ થઈ ગયું છે. વહીવટીતંત્રે લોકોને ઊંચાઈવાળા વિસ્તારોમાં પ્રવાસ ન કરવા અપીલ કરી છે. हिमाचल प्रदेश के प्रतिनिधि मनाली सहित आसपास क्षेत्रों में एक बार फिर से मौसम ने करवट ली और मौसम के करवट लेते ही यहां पर जो है बर्फबारी का दौर भी आरंभ हो चुका है. इसमें मैं खड़ा हूं मनाली के बॉर्डर में और कुछ तस्वीरें सबसे पहले यहां की दिखाना चाहता हूं. आप देखते हैं कितने मनमोहक नजारे और बर्फबारी का जो है फाव के गिरने का सिलसिला लगातार जारी है, जिसके बाद जो है समूची मनाली ने जो यहाँ पर बर्फ की स्पेस चादर यहाँ पर ओढ़ ली. हालांकि जिस तरह की बर्फबारी हो रही है इससे मनाली घूमने आने वाले पर्यटक जो है वो कहीं कहीं ना कहीं जो काफी खुश है और यहाँ पर आकर जो है बर्फ के बीच जो जमकर मस्ती कर रहे हैं और यहाँ पर जो है नृत्य करते हुए पर्यटक जो है यहाँ पर नजर आ रहे हैं. अगर मैं इसमें की बात करूँ तो मनाली शहर में इसमें जो है 3 से 4 इंच के करीब जो है ताज़ा बर्फबारी यहाँ पर हुई और अभी भी जो है बर्फ के फाव के गिरने का सिलसिला लगातार जारी है. आप तस्वीरों में देखते हैं किस तरह जो है अभी भी जो है यहाँ पर लगातार बर्फबारी हो रही है, जिसे समूची घाटी ने जो है यहाँ पर बर्फ की स्पेस चादर ओढ़ ली. अगर मैं इसमें की मौजूदा स्थिति की बात करूँ तो मनाली शहर में इसमें जो है 3 से 4 इंच के करीब जो है ताज़ा बर्फबारी हुई और ऐसे में जो है जो पलचान है, कोठी है और अटल रोहतांग जो है वहाँ पर जो इसमें 2 से 3 फीट के करीब ताज़ा बर्फबारी और अभी जो है बर्फबारी का दौर लगातार जारी है. घाटी में मौसम के बदले मिजाज को देखते हुए यहाँ पर जो प्रशासन के द्वारा भी जो है अलर्ट जारी किया गया और सभी लोगों से अपील की गई है कि खराब मौसम के दौरान कोई भी व्यक्ति जो है ऊंचाई वाले क्षेत्रों का रुख यहाँ पर ना करे, क्योंकि जिस तरह की बर्फबारी जो है लगातार होती जा रही है ऐसे में जो है वाहनों के फिसलने का खतरा भी जो है लगातार बनता जा रहा है. तो ऐसे में जो प्रशासन ने सभी लोगों से यहाँ पर जो एहतियात बरतने की अपील की गई और इसके साथ ही मौसम विभाग के द्वारा भी यहाँ पर जो है अगले 3 से 4 दिनों तक जो है घाटी में मौसम खराब रहने का यहाँ पर जो है अनुमान जताया गया है. सिरमौर जिल्लाना ऊपरी विस्तारों में पण सतत हिमवर्षा थई रही छे. भारे हिमवर्षा ने कारणे ट्रांसपोर्टेशन ठप्प थई गयु छे. अहीं 1.5 फूट थी वधु हिमवर्षा थई छे. लोको अहीं पगपाळा ज जवा मजबूर छे. सीजन नी अहीं 5मी हिमवर्षा छे. रस्ताओ पर थी बरफ न हटावाता लोको परेशान छे. आज की जो ज़्यादा स्थिति है बर्फ़बारी की, आप देख रहे हैं बर्फ़ का जो गिरना है जारी है. लगभग 1 फुट 1.5 फुट और ऊंचे क्षेत्र में इससे भी अधिक बर्फ़ अभी तक गिर चुकी है और यहाँ जो आज यातायात पूर्णतः विराम लगा हुआ है, पूरी तरह ठप है. प्रशासन बिल्कुल भी हरकत में नहीं है. सारे रोड बंद हुए हैं. अभी मुझे सूचना मिली है कि बड़ियाल्टा साइड भी 2 गाड़ियां यहाँ की फंसी हुई है जो अभी तक नहीं निकल पा रही और नहीं निकले भी निकलेगी भी नहीं, क्योंकि जब तक वहाँ जेसीबी नहीं जाएगा. आज की अगर आप ताज़ा ये देखें तो यहाँ पर 1 फुट से ऊपर बर्फ गिर गया है और ऊंचे क्षेत्र में 2-2.5 फुट गिर गया है. लेकिन अभी तक जो PWD विभाग के अभी तक कोई भी किसी भी तरह की कोई चहल पहल नहीं है. सुबह से अब 1:30 बजे का टाइम हो गया लेकिन विभाग की तरफ से कोई भी कोशिश नहीं की जा रही है, क्योंकि ये क्षेत्र बहुत ही दुर्गम क्षेत्र है. सरकार को इस क्षेत्र को स्नो बाउंड एरिया घोषित करना चाहिए. कोई ना माटे आ हिमवर्षा नी मजा लेवी कोई सपना थी ओछू नथी, तो कोई ना माटे आ सफेद आफत छे. आ तस्वीरो कुल्लू नी छे, ज्यां भारे हिमवर्षा थी जिंदगी बेहाल छे. पर्वतों पर थयेली हिमवर्षाए स्थानिक लोगों की मुश्किल वधारी दीधी छे. दूर दूर सुधी सन्नाटो छे अने राहत क्यारे मळशे तेनी कोई आशा नथी. वाहन व्यवहार पूरी रीते ठप्प थई गयो छे. ઉત્તરાખંડ અને જમ્મુ કાશ્મીરમાં હિમવર્ષાનો શરૂ થયો છે નવો રાઉન્ડ. આ રાજ્યો મોસમના પ્રહારનો કરી રહ્યા છે અનુભવ. બંને રાજ્યોના મોટાભાગના વિસ્તારોમાં ભારે હિમવર્ષા થઈ રહી છે.
आंचे उत्तराखंडनी तस्वीरों, पर्वतों पर फरी एक बार मौसम एक कर्यो छे प्रहार। ठंडी में बधुज जामी गयु छे, ऊंचाई वाला विस्तारों में सतत हिमवर्षा थई रही छे, तो नीचाण वाला विस्तारों में बरफ अने ठंडी नवा रेकॉर्ड बनावी रही छे। उत्तराखंडनो मोटा भागनो विस्तार सफेद संकटनी झपेट में आवी गयो छे। उत्तराखंड थी जे तस्वीरों आवी रही छे ते साक्षी पूरी रही छे आ सफेद संकटनी। लागी रह्यु छे जाने कुदरते सम खाधा छे आ धरती ने सफेद चादर थी ढांकी देवाना। उत्तराखंडना नैनीताल पर फरी कुदरत मेहरबान थई छे। हवामान विभागनी चेतवणीनी असर सवारथी ज जोवा मळी। नैनीतालमां स्नोफॉल शरू थई गयो। हिमवर्षाने कारणे प्रवासीओना चेहरा खीली उठ्या छे। नैनीताल आसपास रामगढ़, धानाचुली, मुक्तेश्वरमां पण हिमवर्षाने कारणे प्रवासीओ उत्साहित छे। सरोवर नगरी नैनीताल में आखिरकार कुदरत मेहरबान हुई है। देख सकते हैं कि स्नोफॉल का नज़ारा। सुबह से ही मौसम खराब था, मौसम विभाग ने भी ये कहा था कि लगातार जो मौसम है वो खराब होगा, स्नोफॉल होगा, बारिश होगी। इस तरह से जो स्नोफॉल के नज़ारे हैं ये देखे जा सकते हैं। हालांकि टूरिस्ट जो है वो लगातार इन एरियाओं में आ रहे हैं, गाड़ियाँ लगातार आ रही हैं, जो लोग हैं वो लगातार इन इलाकों में आने लगे हैं। पर्यटक जो कल से यहाँ आए थे वो लगातार इन नज़ारों का एंजॉय कर रहे हैं। देख सकते हैं कि इस तरह से, हालांकि कुछ लोगों को ठंड भी स्नोफॉल की वजह से हो रही है, तो आग का सहारा भी लिया जा रहा है। लेकिन जिस तरह से मौसम विभाग ने चेतावनी दी थी उसके बाद नैनीताल का नज़ारा बदला बदला सा नज़र आ रहा है और पूरी तरीके से स्नोफॉल हो रहा है। छेल्ला 24 કલાકથી ઉત્તરાખંડના નૈનીતાલમાં અટકી અટકીને સ્નોફોલે મુશ્કેલી ઊભી કરી છે। હિમવર્ષાને કારણે કેટલાય રસ્તાઓ બંધ થઈ ગયા છે, રસ્તાઓ પર બરફના થર જામ્યા છે। ગ્રામીણ વિસ્તારોનો નૈનીતાલનો સંપર્ક ચારે બાજુથી કપાઈ ગયો છે। જો કે પ્રવાસન ઉદ્યોગ સાથે જોડાયેલા લોકો આ હિમવર્ષાને કારણે ખુશ છે। તેમને આશા છે કે મોટી સંખ્યામાં પ્રવાસીઓ હવે ઉમટશે। પાણી નહીં હે, સારી રોડે બંધ હે, तो प्रशासन को इस चीज़ में गंभीरता से देखना चाहिए जिससे क्षेत्र की जनता को कोई दिक्कत ना आए। आने जाने में काफ़ी बर्फ़ पड़ी है, रोडें बंद हैं और जो गांव के लोग और जो आसपास के जो लोग रहते हैं जिनको जाने में आने में बहुत परेशानियां हो रही है। देखिए सर, पहली बार इतना ज़्यादा हिमपात नैनीताल में हुआ है, तो ऐसी उम्मीद है कि पर्यटक जो है बड़ी संख्या में नैनीताल में आएंगे। देखिए अब तक तो कोविड के चक्कर में नैनीताल बिल्कुल शांत और खामोश पड़ा हुआ था और अब लगता है कि स्नोफॉल से स्थानीय व्यापारियों को बड़ी उम्मीदें जगी हैं। जम्मू कश्मीर ना भदार वाहमा पण गुरुवार थी भारे हिमवर्षा थई रही छे। हवामान विभागे पहला ज आगाही करी हती के चिनाब वैली में हिमवर्षा पड़शे। हिमवर्षा ने कारण शीतलहर नो प्रकोप जोवा मळी रह्यो छे। हजू पण हिमवर्षा नी आगाही करवामां आवी रही छे। पर्वतों पर आ हिमवर्षाथी मैदानी विस्तार ठूठवाई रह्या छे। मौसमना आ मिजाजथी लागी रह्यु छे के ठंडी हजू प्रचंड थवानी छे। स्पेशल रिपोर्ट मां अत्यारे बस आटलू छे। रजा आपशो, नमस्कार।